بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. محترم حضرات، سورة الحجرات میں جیسا کہ آپ جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی ایک ایسی معاشرتی بیماریوں کا ذکر فرمایا ہے، روحانی بیماریوں کا، کہ جن کی وجہ سے معاشرے میں نفرتیں، عداوتیں، بغض اور آپس میں دشمنی ہی پھیلتی ہے. انہی بیماریوں میں سے آج کی اس آیت میں، آیت نمبر 12 میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین ایسی بیماریوں کا ذکر فرمایا ہے، جن میں سے سب سے پہلی بیماری ہے بدگمانی، اور پھر اسی سے ملی ہوئی بیماری ہے کہ دوسروں کے عیوب کی تلاش میں رہنا، دوسروں کے عیوب کی ٹوہ میں رہنا، اور پھر تیسری بیماری کہ غیبت کرنا. یقیناً ایک اعتبار سے یہ تینوں بیماریاں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، لیکن ان کی اپنی ایک حیثیت بھی ہے علیحدہ. تو بہرحال انشاءاللہ آج کی گفتگو میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ بدگمانی کے حوالے سے بات کی جائے، اور اسی طرح تجسس، دوسروں کے عیوب کی ٹوہ میں رہنے کے حوالے سے بھی بات کی جائے. جہاں تک تیسری بیماری ہے غیبت کا، چونکہ یہ ایک تفصیل طلب موضوع ہے، انشاءاللہ دوسرے درس میں اس پر گفتگو کی جائے گی. بہرحال جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ بدگمانی ہر کسی کے پاس، ہر معاشرے میں مذموم سمجھی جاتی ہے. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ بدگمانی معاشرے میں شوہر اور بیوی کے درمیان، پڑوسیوں کے درمیان، بھائیوں اور بہنوں کے درمیان، اولاد اور والدین کے درمیان، الغرض ہر رشتے میں دراڑیں ڈالتی ہے، ہر رشتے میں عداوت اور دشمنی، نفرتیں پیدا کرتی ہے. اسی وجہ سے قرآن مجید نے اس سے اپنے آپ کو بچانے کے حوالے سے سختی سے بیان فرمایا اور اس کو حرام قرار دیا. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی، آپ نے صحیح بخاری کی جو حدیث آتی ہے اس میں آپ نے فرمایا کہ ایاکم والظن فإن الظن اکذب الحدیث، کہ بدگمانی سے بچے رہو، ایسی باتوں سے بچے رہو جن کی کوئی دلیل نہ ہو، جن کا کوئی ثبوت نہ ہو، جن کی کوئی بنیاد نہ ہو، کیونکہ بدگمانی یہ نہ صرف جھوٹ ہے بلکہ بہت بڑا، سب سے بڑا جھوٹ ہے، کیونکہ اس میں کوئی بنیاد نہیں ہوتی ہے، سب سے بڑا جھوٹ. بہرحال اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے کہ بیان فرمایا کہ بہت بدگمانی سے بچے رہو، اور ان میں سے کچھ بدگمانیاں ایسی ہیں کہ جو تمہیں گناہ کی حد تک پہنچا دیتی ہیں، اب اسی آیت سے یہ بات معلوم ہوئی کہ بعض اوقات بدگمانی کرنی ضروری ہوتی ہے، اور اگر وہاں پر واقعی کوئی شواہد ہوں اور قرائن موجود ہوں، نہ کہ ہر موقع پر ہر کسی کے ساتھ بدگمانی کی جائے. بعض اوقات یہ جائز ہے، لیکن بنیادی طور پر ایک مسلمان کو اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے معاملے میں ہمیشہ حسن ظن سے کام لینا چاہیے. مگر ہمارے معاشرے میں افسوس کی بات یہ ہے کہ بعض لوگ آپ کو ایسے ملیں گے کہ جن کی سوچ کا آغاز ہی بدگمانی سے ہوتا ہے، وہ حسن ظن سے کام نہیں لیتے، اور اس بنیاد پر وہ ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کی عیب چینی کرتے پھرتے ہیں، لوگوں کے عیب ٹٹولتے پھرتے ہیں، اور بلا کسی سبب لوگوں کو بدنام کرنے کا انہوں نے بیڑا اٹھایا ہوتا ہے. ایسے اشخاص کے بارے میں
सलफ़े सालिहीन का ये कहना है कि जिसको तुम देखो कि वो लोगों के बारे में हमेशा बदगुमानी से काम लेता है, अगर कोई ऐसा शख्स है जो हमेशा लोगों के बारे में बदगुमानी से काम लेता है, लोगों की कमजोरियों को और उनके अयूब को तलाश करता फिरता है, तो समझो कि उसमें खुब्स बातिन है, उसके बातिन में खुब्स छुपा हुआ है, उसके बातिन में खुब्स छुपा हुआ है। क्योंकि मोमिन हमेशा अपने भाई के बारे में उज्र तलाश करता रहता है, वो चाहता है कि अगर उससे कोई गलती सरजद हो गई है तो उसकी कोई मजबूरी तलाश करता है, उज्र तलाश करता है। लेकिन वो मुनाफिक जो जिसके अंदर जो खुब्स बातिन जिसमें छुपा होता है, जिसके बातिन में खुब्स होता है, वो लोगों के अयूब तलाश करता फिरता है, वो मुनाफिक होता है। और खुसूसन वो लोग जो न सिर्फ जाहिरी आमाल पर लोगों के साथ बदगुमानी करते हैं बल्कि उनकी नीयतों के बारे में भी बदगुमानी करते हैं, ये तो बहुत बड़ा गुनाह है। क्योंकि नीयतों का हाल अल्लाह ताला के अलावा किसी को उसका इल्म नहीं है। लेकिन आपने कई दफ़ा सुना होगा कि लोग आमतौर पर कभी किसी हवाले से कह देते हैं कि इसकी नीयत ही यही थी, इसका इरादा ही यही था, जबकि सिर्फ नीयत का हाल अल्लाह ताला ही को उसका इल्म है। बहरहाल इमाम इब्ने सीरीन ने इस हवाले से बड़ी खूबसूरत बात बयान फरमाई, वो ये कहते हैं कि इदा बलगा कान अकीका शैउन फल्तमिस लहु उज़्रा, अगर तुम्हें अपने भाई किसी भाई के बारे में कोई खबर पहुंचे ऐसे काम की, ऐसी बात की जो काबिल तहसीन ना हो, जो मज़मूम हो किसी भी शक्ल में, तो कोशिश करो कि उसके इस अमल के लिए कोई उज़्र तलाश करो। فَإِن لَّمْ تَجِدْ لَهُ عُذْرًا فَقُل لَّعَلَّ لَهُ عُذْرًا لَّا أَعْرِفُهُ, اور اگر تم اس کے لیے کوئی عذر تلاش نہ کرو تو یہ کہہ کر اپنے آپ کو مطمئن کر لو کہ ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس اس کی کوئی مجبوری ہوگی, کوئی عذر ہوگا جس سے میں واقف نہیں ہوں۔ بہرحال ہمیں نہ ہر کسی کے ساتھ بدگمانی کرنی چاہیے, نہ ہر کسی کے ساتھ حسن ظن سے کام لینا چاہیے, क्योंकि माशरे में मुख्तलिफ किस्म के लोग मौजूद होते हैं। माशरे में आपको ऐसे भी साहब मिलेंगे जो माशाल्लाह अपने तकवे, अपनी दीनदारी और इल्लाहियत और खुश अखलाकी के एतबार से मारूफ हैं। कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो अपनी बुराइयों और मुख्तलिफ किस्म के और गुनाहों के हवाले से पहचाने जाते हैं, और कुछ लोग ऐसे मिलेंगे कि जो दोनों में बराबर होते हैं। तो उस एतबार से हमें बदगुमानी और हुस्न ज़न से काम लेने की ज़रूरत है। मिसाल के तौर पर एक साहब जिनके बारे में सभी को पता है कि माशाल्लाह वो अपनी नेकी और अपनी खुश अखलाकी और अपनी लिल्लाहियत की हैसियत से मारूफ हैं, अगर उनके हवाले से कोई काम हमारे सामने आ जाता हो, हमारे इल्म में आ जाता हो, तो हमें सबसे पहले उनके बारे में हुस्न ज़न से काम लेना चाहिए, और ख़ासतौर पर अहले इल्म के बारे में, ख़ासतौर पर उलमा के बारे में। अगर इस हवाले से कोई बात आती है तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हम उनसे, उनके हवाले से हुस्न ज़न से काम लें। अगर हमने बदगुमानी की तो न सिर्फ ये कि उनको हम बदनाम करेंगे बल्कि हमने इल्म को भी बदनाम करना है, अखलाक को भी बदनाम करना है, नेक आमाल को भी बदनाम करना होता है। और ऐसी ये तमाम चीज़ें यहाँ पर होती हैं, आमतौर पर होता है कि देखिए सुभान अल्लाह, लोग जब बदनाम करते हैं तो आमतौर पर उसकी नस्बत इल्म की तरफ कर देते हैं, उसकी नस्बत अखलाक की तरफ कर देते हैं, उसकी नस्बत दीन की तरफ कर देते हैं। तो इसलिए इस मामले में बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। फिर दूसरी बात कि अगर वो लोग कि जो अपनी बुराइयों की वजह से मारूफ और मशहूर हो, उनके बारे में कभी किसी ने कोई नेकी ना सुनी हो ना देखी हो, अब अगर उनके हवाले से कोई बात और कोई काम हमारे इल्म में आ जाए, तो अगर वहां पर आपने हुस्न ज़न से काम लिया तो आप अपने आप को भी और मुआशरे को भी हो सकता है नुकसान पहुंचाए। वहां पर आपने उस हवाले से बदगुमानी करनी ज़रूरी होती है। हाँ, अगर एक ऐसा शख्स है जो आम है कि जो नेकियां भी करता है, नमाजें भी पढ़ता है, रोजे भी रखता है, लेकिन झूठ भी बोलता है, यानी दोनों बराबर हैं, तो उसमें भी हमें कोशिश करनी चाहिए कि उसके साथ भी हम ये कोशिश करें के नेक गुमान रखें, हुस्न ज़न से काम लें। इमाम कुर्तुबी रहिमहुल्लाह वो फरमाते हैं कि इन्ना ज़न अल क़बीह बिमन ज़ाहिरुहु अल ख़ैर ला यजूज़, कि जिसके ज़ाहिर से नेकी, लिल्लाहियत और तकवे का इजहार होता हो, उसके बारे में बदगुमानी करना नाजायज़ है। व इन्नहु ला हर्जा फिल ज़न अल क़बीह बिमन ज़ाहिरुहु अल क़बीह, हाँ, जिसके जाहिर से हमेशा बुराइयों का इजहार होता हो, तो उसके साथ बदगुमानी करने में कोई हर्ज नहीं है, कोई कबाहत नहीं है।
फिर अल्लाह ताला ने इसमें फरमाया कि ला वला तजस्सु वला तजस्सु, कि तुम लोगों के अयूब को टटेलने की कोशिश ना करो, उनके भेद न टटोलो, उनके राजों को न टटोलो, उनकी अयूब को तलाश ना करो। अब देखिए कि जिन लोगों की सोच का आगाज ही बदगुमानी से होता है, तो यही बदगुमानी उनको उस मुतअल्लिका शख्स के अयूब को तलाश करने पर उकसाती है। अब वो ये कोशिश करते हैं कि उसके अयूब तलाश करें, उसकी कमजोरियों को तलाश करें। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से हदीस में फरमाया कि जिसमें आपने फरमाया कि सही बुखारी की हदीस, व इय्याकुम वज़्ज़न फ़इन्न ज़न्न अक्ज़बुल हदीस, कि तुम्हें बदगुमानी से बचना चाहिए क्योंकि बदगुमानी सबसे बड़ा झूठ है। उसी हदीस में आपने फरमाया कि वला तहस्ससु वला तजस्ससु वला तहासदु, कि तुम लोगों की छुप कर बातें सुनने की कोशिश ना करो और लोगों के अयूब तलाश करते ना फिरो। क्योंकि जो शख्स जिसके साथ बदगुमान होता है, अब वो कोशिश करता है कि उसकी बातों को सुने कि वो क्या बात कर रहा है, फिर उसके अयूब को तलाश करता है ताकि उसकी कमजोरियों को अपने पास रखे और इस तरह वो लोगों में उसको बदनाम करे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू दाऊद की एक हदीस है जिसमें आपने बड़ी अहम तरीन चीज बयान फरमाई। आपने फरमाया कि या माशरा मन आमना बिलिसानिहि वलम यदखुल ईमान कल्बहु, ऐ वो लोगों के जिनका ईमान उनकी जुबान तक महदूद है, अभी उनके दिल ईमान से मुनव्वर नहीं हुए हैं। ला तगताबुल मुस्लिमीन, मुसलमानों की गीबत ना किया करो। वला तत्तबि औरातिहिम, और उनकी कमजोरियों और उनके राज को टटोलने की कोशिश ना करो, उनके राज को टटोलने की कोशिश ना करो। क्योंकि जो शख्स भी उनके राज को टटोलने की कोशिश करता है, अल्लाह ताला उसके साथ क्या सलूक करता है। आपको ये तो पता ही है कि हर किसी की अपनी एक प्राइवेट लाइफ होती है, उसकी अपनी प्राइवेसी होती है, हर बात हर किसी को हर मौके पर कही नहीं जाती, हर किसी को नहीं कही जाती, लोगों के अपने राज होते हैं। मगर बदगुमानी करने वालों का ये मिजाज बन जाता है कि वो मुसलमानों के पोशीदा मामलात की टोह में हमेशा लगे रहते हैं, उनके अयूब की तलाश में रहते हैं, उनके जो राज घरेलू मामलात हों या कोई हो, उनकी कमजोरियों को जानने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला ने उनके बारे में फरमाया, रसूल सल्लम ने उनके बारे में ये बात बयान फरमाई कि ये वो लोग हैं कि जिनका ईमान उनकी जुबान तक महदूद है, अभी उनके दिलों में ईमान नहीं गया है। तो जो शख्स लोगों के मुसलमानों के पोशीदा मामलात को पोशीदा राजों को अया करने की कोशिश करता है, इफ्शा करने की कोशिश करता है, उनको जानने की कोशिश करता है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स अपने मुसलमान भाई के राज के दरपे हो जाता है, अल्लाह ताला उसकी कमजोरियों के दरपे हो जाता है, उसके अयूब के दरपे हो जाता है। और अल्लाह ताला जब किसी के अयूब के दरपे हो जाता है तो अल्लाह तबारक ताला उसको उसके अपने घर ही में रुसवा करके छोड़ता है, उसके अपने घर ही में रुसवा करके छोड़ता है। मेरे दोस्तों, किस कदर इंतहाई अहम तरीन बात इसमें बताई गई है। तो लिहाजा हमारा ये काम होना चाहिए कि हम सबसे पहले तो हमेशा अपने भाइयों के साथ हुस्न ज़न रखें, और अगर कोई चीज़ ऐसी हमें नज़र आती है तो उसमें ये कोशिश करें कि जी कोई उज़्र उनके लिए तलाश करें। लेकिन जो लोग बुरे लोग हैं उनके हवाले से हुस्न ज़न से काम लेना नहीं चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है कि दूसरों के अयूब तलाश करने की कोशिश न करें, दूसरों की बातें छुप छुप कर सुनने की कोशिश न करें, क्योंकि अल्लाह ताला उनके अयूब के दर पर हो जाता है। अल्लाह ताला हमें समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.